आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 न्यू एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जाती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल के समय अगर आवाज़ नहीं जाती है सामने वाले पर्सन को, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रिबूट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ये फाइल का ऐप ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप में आपको नीचे की साइड आपको ये ऐप्स का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है? अब आपका ये वाला पेज आता है। इस पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू। एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है क्लियर डेटा का। क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ना, इसमें क्लियर कैच पे टैप करना है। तो आपका ये पेज आएगा क्लियर कैच का, इसे ओके पे टैप करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आप टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना नीचे की साइड में छोटा सा, उसे आपको ना हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण सामने वाले पर्सन को आवाज नहीं जा पाती है। तो ध्यान रखना है, आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी, नहीं तो उसके अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना डैमेज हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन आता है, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे की साइड इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए, या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?